अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अयान है। मैं गुजरात से तशरीफ़ लाया हूँ। मुझे पिछले 2 साल से बहुत सख्त तकलीफ़ थी, जिसकी वजह से ना ही मैं लेट सकता था, ना ही मैं चल सकता था। मुझे बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ थी। मैंने मैक्स हॉस्पिटल इस्लामाबाद से भी ट्रीटमेंट कराया है, हेल्थ कॉम्प्लेक्स सदर से भी, और CMH काफ़ी हॉस्पिटल से मैंने अपना ट्रीटमेंट कराया है, पर मुझे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ा। मैंने फ़ेसबुक पर CPT के बारे में देखा है, मैंने घर वालों से बात की और फिर हम इधर तशरीफ़ लाए। डॉक्टर साहब से बात की है। मैंने अपने 6 सेशन आज मेरे मुकम्मल हुए हैं और मुझे माशाल्लाह काफ़ी फ़र्क महसूस हो रहा है, और बग़ैर दवाई, बग़ैर किसी टीके से इन्होंने मेरा ट्रीटमेंट किया है। मैं इनसे बहुत ही मुतमिन हूँ। आप सारों को भी मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप सब इनके पास तशरीफ़ लाएँ और अपना ट्रीटमेंट कराएँ।